कैफ काकोरी कहते हैं के खूबसूरत जिस्म लेकर तू समुन्दर में न जा खूबसूरत जिस्म लेकर तू समुन्दर में न जा आग पानी में लगेगी मच्छियां जल जाएगी देर तक पहुँचा शायद अब तक मैं फिर पढ़ता हूँ खूबसूरत जिस्म लेकर तू समुन्दर में न जा आग पानी में लगेगी मच्छियां जल जाएगी हुआ तो आख मिला कर नहीं किया वो क्यूं गया है ये भी बता कर नहीं किया यूं लग रहा है जैसे अभी लोटा आएगा जाते हो बेड चराग बुजा कर नहीं किया फिर यही शाइर जब मुलक के हालात लेखता है जब उसे महसूस होता है कि इस देश पर इद दिवाली हर एक सूबे में अपना एक अलग पक्वान बनता है सजादो एक ठाली में तो हिंदुस्तान बनता है हाजरी इस वक्त मैं घजल के पहले शायर को आपके हुजूर पेश करने जा रहा हूँ उमीद करता हूँ कि इसी तरह जिन्दा दिली से आप तमाम शुराए किराम को नवाजेंगे इस वक्त मेरी फहरिस्त में घजल का एक ऐसा लहजा मौजूद है जिसे आप ने से कबलों भी कई मरतबा सुना लेकिन मेरा पहला इतिफाक है मुझे उमीद है कि आप उसे भरपूर महबतों से नवाजेंगे मैं जनाब चराख शर्मा के इन अशार से घजल के उस शायर को दावत कलाम दे रहा हूँ जिसे हम और आप जनाब राज़ेश उन्नावी के नाम से जानते हैं चराख शर्मा के इन मिसरों से दावत कलाम दे रहा हूँ के तितली से दोस्ती न गुलाबों का शौक है तितली से दोस्ती न गुलाबों का शौक है मेरी तरह उसे भी किताबों का शौक है हम आशी के घजल है तो मगरूर क्यों नहो आखिर ये शौक भी तो नवाबों का शौक है। उर्जोर तालिय में इस्तखबाल करें गजल का पहला शायर जनाबे राजश उन्नावी। बहुत बहुत शुक्रिया है अमराब भाई। अस्सलाम आलेकुम। एक जोरदार हो जाए। अस्सलाम आलेकुम। आज की ये जो खुबसुरत साम, बहुत ही खुबसुरत साम है। इस मुशायरे के कन्विनर, मैं सुलेमान चौदरी साहब को बहुत-बहुत बधाई पेस करता हूँ। और उनकी पुरी टीम को बहुत-बहुत बधाई देता हूँ। कि इतनी अच्छी, इतनी खुबसूरत महफिल सजाई है। बहुत से महमान बेठे हैं। रोब चौदरी साहब, अनसार उल्ला चौदरी साहब, अमार उल्ला चौदरी साहब, फजर रह्मान साहब। बेठे हुए हैं। मैं सब की दुआयां चाहता हूँ। और ज़्यादा कुछ नहीं कहते हुए अपनी चार-चार मिस्रों से बात सुरू करता हूँ अलम भाई, अक्तर भाई आपकी इजाज़त मिल गई बहुत अच्छा ये चार मिस्रे मागिया हुआले से समात फर्माए कि शेहरों में तो आधा-धा रहता हूँ शेहरों में तो आधा-धा रहता हूँ पूरा होने गाउं में जाता रहता हूँ और शेहर सुन्ना सहाब के जन्नत मेरे हाथ के नीचे रहती है जन्नत मेरे हाथ के नीचे रहती है मैं अमा के पाउं दबाता रहता हूँ मैं अमा के पाउं दबाता रहता हूँ किसी किसी को जमाने में ये हुनर आए किसी को जमाने में ये हुनर आए किसी का दर्द हो और अपनी आँख भर आए और एक शेर सुना साहब कि मैं चाहता तो तुझे कमरे तलक ले आता है मैं चाहता मैं चाहता तो तुझे कमरे तलक ले आता मैं चाहता था सदा के लिए तो घर आए मैं चाहता था सदा के लिए तो घर आए बहुत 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 है आपकी बहुत बहुत शुक्रिया कुछ तर्णों से पस करने की कुशिश करता हूँ गम्यूत तो जिन्देगी में मेरी बेहसाब था फिर भी मेरे लबों पे हसी का गुलाब था गम्यू तो जिन्देगी में मेरी बेहिसाब था फिर भी मेरे लबों पे हसी का गुलाब था मुझे को तो खुद कुशी की गरज थी नहीं मगर मुझे को तो खुद कुशी की गरज थी नहीं मगर तेरे सवाल का मेरा मरना जवाब था क्या बात है तेरे सवाल का मेरा मरना जवाब था ऐसा नहीं के कुछ भी मैसर नहीं हुआ ऐसा नहीं के कुछ भी मैसर नहीं हुआ बस एक सक्स मेरा मुकदर नहीं हुआ बस एक सक्स मेरा मुकदर नहीं हुआ बरसों से जिस सितारे पे उमीद थी बड़ी आया समय तो वो ही मुनवर नहीं हुआ क्या बात है आया समय तो वो ही मुनवर नहीं हुआ बहुत बहुत महम्मत्याप क्या कहनें बहुत खूब राजे साथ शुकुरिया एक घजल के चन्द आशार जे आता करें और इजाज़त हुई तो उसकी बात फिरे गीत के दोबन सुनाओंगा शायद आपको अगर इजाज़त हुई तो जे जे भीगी आँखों से ये कहे कर देरी तलक हम रोए है भीगी आँखों से ये कहे कर देरी तलक हम रोए है भीगी आँखों से ये कहे कर देरी तलक हम रोए है खुश रहना हर हाल में अक्षर देर तलक हम रोए है जगडा प्यार यही होता था खाब यही पर बुंते थे जगडा प्यार यही होता था खाब यही पर बुनते थे देख के सुना सुना बिस्तर देर तलक हम रोए है देख के सुना सुना बिस्तर देर तलक हम रोए है देख के सुना सुना बिस्तर उसकी आखें उसकी जुल्वें उसकी बातें यादें भी एक बात मैं बता दूँ आपको मैं मुहबबत का शायद हूँ और शायद आपको मुझे देखे पता लग रहा होगा कि मैं इसके सिवा कुछ कर भी नहीं सकता हूँ हलाकि मैं उन्ना उत्रपर्देश का रहने वाला हूँ वहां महबद बंद होगे तो मुंबई में रहता हूँ तो उसकी आखें उसकी जुल्फें उसकी बातें यादें भी उसकी आखें उसकी जुल्फें उसकी बातें यादें भी खाबों के जंगल में खोकर देर तलक हम रोए है खाबों के जंगल में खोकर देर तलक हम रोए है खाबों के जंगल में खोकर आज पिछड़ने की नियत से एक हुवे थे हम दोनों उसको फिर बाहों में भर कर देर तलक हम रोए है उसको फिर बाहों में भर कर देर तलक हम रोए है उसको फिर बाहों में भर कर आज पिछड़ने की नियत से आज पिछड़ने की नियत से एक हुवे थे हम दोनों फिर बाहों में भर कर देर तलक हम रोए है पिर उसको बाहों में भर कर देर तलक हम रोए है और अलमारी से आज हमारी अलमारी से आज हमारी गुजरी यादे निकली है अलमारी से आज हमारी गुजरी यादे निकली है उसके एक एक खत को पढ़े कर देर तलक हम रोए है उसके एक खत को पढ़े कर देरी तलक हम रोए है उसके एक एक खत को पढ़े कर बहुत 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 शुक्रिया इसी में एक से रलक्स ही है मैंने कि जिस दिन था परदेश को जाना मत पूछो क्या हालत थी देख के अपने दीवारो दर्देर देरी तलक हम रोए है देख के अपने दीवारो दर्देर देरी तलक हम रोए है बहुत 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 शुक्रिया क्या कहने राजे साहब राजे साहब कह रहे थे कि वो गाव में प्यार बंद हो गया तो मुंबई में आए लेकिन वो जिस तरह पढ़ रहे हैं और जिस तरह आप दाद दे रहे हैं तो मुझको ऐसा लग रहे हैं यहां भी जल्द बंद होने बाराल बहुत मुबारक बाद दोस्ते तालिया बजाए एक मर्तबा राज्यस सहाथ में एक जोड़ा तालिया बजाए प्लीज बहुत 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 शुक्रिया यह महला भी अगर ताली बजाए तो कितना अनन्द आएगा कोई टैक्स नहीं था जिन्दगी तेरे सुर में जो सुर ना मिले गीत हमने कभी ऐसा गाया नहीं जिन्दगी तेरे सुर में जो सुर ना मिले गीत ऐसा कभी हमने काया नहीं मेरा जीवन भला कोई जीवन रहा कुछ भी खोया नहीं कुछ भी पाया नहीं में लगी तेरे सुर में जो सुर ना मिले क्या बात है वा बंद में दित दोता हूं वक्त विपरीत मेरे हुआ सो दफा पिर भी माते पे कोई शिकन ना पड़ी क्या भला क्या बुरा जानते थे मगर साथ अपनों के चलते रहे हर घड़ी साथ अपनों के चलते रहे हर घड़ी और रिष्टों में इसलिए मात हम खा गए सारे अपने थे कोई पराया नहीं रिष्टों में इसलिए मात हम खा गए सारे अपने थे कोई पराया नहीं मेरा जीवन भला कोई जीवन रहा क्या कहने वाँ लोट आने यहां से प्रेम सुरू होता है लोट आने की उमीद के गीत हम बैठ तनहाई में गुन गुनाते रहे लोट आने की उमीद के गीत हम बैठ तनहाई में गुन गुनाते रहे रिष्टों पे उंगलियाना उठे सोच कर एक तरफा मुहाबत निभाते रहे रिष्टों पे उंगलियाना उठे सोच कर एक तरफा मुहाबत निभाते रहे इतनी शीदत से काटी है तनहाईया तेरे मिलने की अब मोह माया नहीं जीवन भला कोई जीवन रहा ये ताखरी बंद आप अगर दाथ देंगे तो मेरा जिन सार्था हो जाएगा मन की बगिया में फूटी तो थी कोपले और तरुणाई से पहले मुर्जा गई दुनिया दारी में उलजा रहा मैं कहीं और दुनिया की बातों में तु आ गई तुम विवश थी प्रिये घर की दहली जिसे मैं भी मर्याद को तोड़ पाया नहीं मेरा जीवन भना कोई जीवन रहा कुछ भी खोया नहीं कुछ भी पाया नहीं जिन्दगी तेरे सुर में बहुत बहुत मुबत आपकी बहुत मुबारक बात